نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي الحمد لله المحمود بكل لسان المعبود في كل زمان اختص وحده بالبقاء وكتب على جميع الخلائق الفناء. ہر قسم کی حمد اللہ کے لیے ہے جس کی حمد ہر زبان سے کی جاتی ہے اور ہر زمانے میں اس کی عبادت کی جاتی ہے. وہ اکیلا ہی باقی اور قائم رہنے والا ہے. وہ اکیلا ہی باقی اور قائم رہنے کے ساتھ خاص ہے اور باقی تمام مخلوقات کے ساتھ اس نے فنا کو لازم قرار دیا ہے. یعنی صرف وہی باقی ہے, باقی سب فانی ہے. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. آج ہم جنت کے حصول کی دعائیں پڑھیں گے. ارشاد باری تعالیٰ ہے, اور وہ لوگ جنہوں نے اپنے رب کا تقویٰ کیا گروہ در گروہ جنت کی طرف لے جائے جائیں گے, یہاں تک کہ جب وہ اس کے پاس آ جائیں گے اور اس کے دروازے کھول دیے جائیں گے اور اس کا دربان ان سے کہے گا تم پر سلام ہو, تم اچھے رہے, بس ان دروازوں میں ہمیشہ کے لیے داخل ہو جاؤ. اور وہ کہیں گے سب تعریف اللہ کے لیے ہے جس نے ہم سے اپنا وعدہ سچ کر دکھایا اور ہمیں اس زمین کا وارث بنا دیا, ہم جنت میں جہاں چاہیں جگہ بنا لیں. تو عمل کرنے والوں کے لیے کتنا اچھا بدلہ ہے. اس سے پہلے ہم جہنم سے بچنے کی دعائیں پڑھ چکے ہیں اور کچھ جہنم والوں کا حال بھی پڑھ چکے ہیں. جیسے جہنم والے گروہوں کی شکل میں جہنم میں لے جائے جائیں گے, اسی طرح اہل جنت کے بھی گروہ جب پل صراط پار کر چکیں گے تو انہیں جنت میں جانے کی اجازت ملے گی, لیکن انہیں بہت عزت اور تکریم کے ساتھ جنت کی طرف لے جایا جائے گا. جب یہ گروہ جنت کے قریب پہنچیں گے تو ان کے لیے جنت کے دروازے پہلے سے ہی کھول دیے جائیں گے, اور جنت کے محافظ فرشتے آنے والوں کا خوب استقبال کریں گے اور ان پر سلام پیش کریں گے, یعنی بیوٹیفلی ویلکم کریں گے, مبارک دیں گے اور اعلان کریں گے کہ آج اب تم ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اس جنت میں داخل ہو جاؤ. جنت میں داخل ہونے کے بعد وہ اپنے رب کا حمد اور شکر ادا کریں گے اور اس بات کا اقرار کریں گے کہ ہمارے رب نے ہم سے جنت کا جو وعدہ کیا تھا وہ آج پورا کر دیا اور ہمیں جنت کا وارث بنا دیا, ہم اس جنت میں جہاں چاہیں رہیں, کیونکہ یہی صلہ ہے دنیا میں ایمان اور تقویٰ کے ساتھ زندگی بسر کرنے والوں کا. تو فرمایا وسیق الذین اتقوا ربهم الی الجنۃ زمرا. کفار کے برے انجام کے بعد اب تقویٰ والوں کا انجام بتایا جا رہا ہے کہ ان کا انجام کتنا خوبصورت ہوگا. سورت مریم میں آتا ہے لِتُبَشِّرَ بِهِ الْمُتَّقِينَ وَتُنذِرَ بِهِ قَوْمًا لُدَّا, تاکہ آپ اس کے ساتھ یعنی جنت کے ساتھ متقی لوگوں کو خوشخبری دیں اور اس کے ساتھ ان لوگوں کو ڈرائیں جو سخت جھگڑالو ہیں. جہنم والوں کے لیے بھی لفظ سیقہ استعمال ہوا تھا اور یہاں بھی سیقہ استعمال ہوا ہے. سیقہ کا مطلب یہاں یہ کہ ان کو تیزی کے ساتھ لے جایا جائے گا. جہنم والوں کو تو دھکے مار مار کے وہ جانا نہیں چاہیں گے, جنت والے خود بھی جنت کا شوق رکھتے ہوں گے اور جلدی جانا چاہیں گے, اور جتنی جلدی جانے کا ان کو شوق ہے اتنی جلدی ان کو پہنچایا بھی جائے گا, ان کے لیے سواری تیز کر دی جائے گی. یعنی کفار کے لیے جب یہ لفظ استعمال ہوا تو دھکیلنے کا اور دھکے مارنے کا ہے, اور یہاں جنت والوں کے لیے متقین کو جنت کی طرف جانے کے لیے بھی یہ لفظ مشاکلت کے طور پر استعمال ہوا ہے, اور یہاں جنت والوں کے اکرام کا ذکر ہے. جنت والے بہترین خوبصورت سواریوں پر سوار ہو کر جنت کی طرف لے جائے جائیں گے, لیکن اس کے لیے شرط کیا ہے؟ تقویٰ. جنہوں نے دنیا میں عذاب سے بچنے کے لیے محنت کی, جد و جہد کی, کیونکہ ہر ایک اپنے عمل کے اعتبار سے ہی اپنے انجام کو پہنچے گا. اور اہل جنت کے بھی گروہ ہوں گے, مثلا انبیاء کے گروہ, صدیقین کے, شہداء کے, صالحین کے, اور اس میں بھی پھر درجہ بدرجہ جماعتیں ہوں گی. جن کے اعمال زیادہ اچھے ہوں گے
उनका दर्जा बड़ा होगा, उनका मकाम कुछ और होगा, और जो कम दर्जे के होंगे वो कम दर्जे के होंगे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बेशक जन्नत में 100 दर्जे हैं जो अल्लाह ने अपने रास्ते में जिहाद करने वालों के लिए तैयार किए हैं। इन 2 दर्जों में इतना फासला है जितना आसमान और जमीन के दरमियान है। यानी एक है इंसान रूटीन की इबादत करे और अपने जाती जिंदगी के कामों के साथ अल्लाह अल्लाह करे, लेकिन एक यह है कि अल्लाह के दीन की खातिर अपने घर से निकले और उसके लिए मेहनत करे, दूसरों को दीन की दावत देने के लिए, और जो जो भी सूरत हाल उसमें पेश आए आखिर तक उन सारे कामों के लिए यानी सख्त मेहनत करे। और इसमें इंसान अपने आप को थकाता भी है, अपने बहुत सी चीजें नफ्स के खिलाफ होती हैं, बहुत सी मुश्किलात होती हैं, उन पर सब्र करना पड़ता है। तो जो दुनिया में अल्लाह की खातिर जितनी मशक्कत बर्दाश्त करेगा, अल्लाह ताला क़यामत के दिन उतनी ही उसकी कदरदानी फरमाएगा और किसी का भी अजर जाया नहीं करेगा। जन्नत में कुछ लोग सबसे पहले ले जाए जाएंगे, तो जो सबसे पहला ग्रोह जाएगा उनकी शान एक हदीस में बयान हुई है। अबू हुरैरा कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, पहली जमात जो जन्नत में दाखिल होगी उनके चेहरे 14वीं रात के चांद की तरह चमक रहे होंगे, और जो उनके बाद दाखिल होंगे वो जगमगाते सितारों की तरह होंगे। उन सब के दिल मोहब्बत में एक शख्स की तरह होंगे, यानी कोई किसी के साथ इनडिफरेंट नहीं होगा, मुखालिफत नहीं करेगा, बल्कि मोहब्बत से रहेंगे। उनमें किसी बात का ना इख्तलाफ होगा ना ही कोई दुश्मनी होगी, आपस में सबके दरमियान इत्तेफाक, प्यार, मोहब्बत होगा। हत्ता इदा जाऊहा वफुतिहत अबवाबुहा, यहाँ तक कि जब वो उसके पास यानी जन्नत के पास पहुंच जाएंगे और उसके जन्नत के झोंके और खुशबू और वो सब, दरवाजा खुलता है तो बाहर भी आती है, तो वो सब उन तक पहुंच रही होगी और दरवाजे पहले से ही खोले जा चुके होंगे यानी उनके इकराम के लिए, उनको जहमत नहीं बर्दाश्त करनी पड़ेगी। लेकिन हम सब जानते हैं कि सबसे पहले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जन्नत में दाखिल होंगे। आपने फरमाया, मैं क्यामत के दिन जन्नत के दरवाजे पर आऊंगा और उसे खुलवाऊंगा, यानी बाकी जन्नतियों के आने से पहले आप पहले से खुलवा चुके होंगे। फिर जन्नत का दारोगा कहेगा, आप कौन हैं? तो मैं कहूंगा, मोहम्मद। वो कहेगा, मुझे आपसे पहले किसी के लिए दरवाजा खोलने का हुक्म नहीं है, यानी आप ही खुलवाएंगे। और जैसा कि आप जानते हैं कि जन्नत के 8 दरवाजे हैं, जन्नत आदनिन मुफत्तहत लहुमुल अबवाब, हमेशा के बागात इस हाल में कि उनके दरवाजे पूरे खुले होंगे। बाज़ूकत होता है ना, अगर आधा खुला हुआ हो तो उसमें भी कई दफा ज़हमत होती है, इंसान आधे दरवाजे से गुजरते हुए टकरा जाता है, या फिर ये कि बाज़ूकत फोल्डिंग दरवाजे होते हैं और वो आधा हिस्सा खुला होता है आधा नहीं खुला होता, लेकिन यहाँ ये कि पूरे पूरे खुले हुए होंगे। और जन्नत के दरवाजों के दरमियान बहुत बड़ा फासला भी होगा, यानी दरवाजे ऐसे नहीं जैसे दुनिया के दरवाजे हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उस जात की कसम जिसके हाथ में मेरी जान है, बेशक जन्नत के दरवाजे के दोनों किनारों में इतना फासला है जितना मक्का और हिमियर में है, या मक्का और बुसरा में है, जैसे यानी मक्का और इराक, मीलों मील होगा वो दरवाजा। और आपने देखा होगा कि जितना जैसे हरम के दरवाजे खुले होते हैं तो उनमें से कसरत से लोग अंदर जाते हैं तो एक और ही मंजर होता है, यानी छोटे दरवाजे में एक तंगी का एहसास होता है और वसी दरवाजे में वुसअत का। वकाला लहुम खजनतुहा सलामुन अलैकुम, और जन्नत के दरबान उनको खुशामदेद करते हुए, खुशामदेद कहते हुए सलाम करेंगे। सलाम का मतलब यह है कि तुम हर आइंदा, हर आफत, हर तकलीफ, हर मशक्कत, हर बुराई से महफूज रहोगे। जन्नत में सलाम ही सलाम होगा, कोई बैड न्यूज नहीं होगी, कोई तकलीफ दे खबर नहीं होगी। दुनिया में आप कितना भी अपने घर को साफ सुथरा कर लें, सजा लें, बना लें, आप अपने लिबास अच्छे कर लें, खाना अच्छा बना लें, हर काम अपना अच्छा करके रख लें, लेकिन आप इस पे कोई कंट्रोल नहीं रखते कि कोई आपको इंतहाई बुरी खबर सुनाए, या ये कि दुनिया के किसी कोने में कोई ना कोई झगड़ा फसाद, कत्ल और फसाद की दास्तान आपको ना सुननी पड़े। यानी आप हर चीज सेट करके रख लेते हैं, एक टीवी ऑन करते हैं तो आपके सर सामने तबाहियों के मनाजिर खुल जाते हैं। लेकिन जन्नत में ऐसी कोई बुरी खबर नहीं होगी, हत्ता कि इंसान जहन्नम वालों के बारे में भी नहीं सोचेगा, जो चले गए अपने अंजाम को पहुंच गए। यानी दुनिया में तो ये होता है कि अगर आपके पास सारी नेमतें हैं और आपके किसी बहन भाई के पास नहीं है, या किसी बच्चे के पास नहीं, सारे बच्चे अपने घरों में खुश हैं, अगर एक खुश नहीं है तो आप देखें माँ का हाल क्या होता है। वो जो खुश है उनके बारे में नहीं खुश होती,
लेकिन जो एक तकलीफ में है उसके बारे में हर वक्त सोचती रहती कि इसकी इसको तकलीफ है, इसको तकलीफ है। तो ये एक कुदरती सी बात है कि दुनिया में इंसान मुकम्मल खुशी हासिल कर ही नहीं सकता, परफेक्शन है ही नहीं, आप जितनी भी चाहे कोशिश कर लें। लिहाजा जो अल्लाह दे उस पर शुक्र अदा करें और जो नहीं है उसके लिए दुआ करते रहें। तो जन्नत में सलामती ही सलामती होगी। ला यस्मऊन फीहा लगवन वला तअसीमा इल्ला क़ीलन सलामन सलामा। एक और आयत में आता है ला यस्मऊन फीहा लगवन इल्ला सलामा, उसमें कोई लगव बात ना सुनेंगे, कोई बेहुदा बात नहीं होगी, कोई टाइम वेस्टर नहीं होंगे, कोई तकलीफ दे हर्टफुल बात नहीं होगी। और अल्लाह ताला की तरफ से भी सलाम आएगा, सलामम कौलम मिन रब्बिर रहीम, फरिश्ते सलाम भेज रहे होंगे। वल मलाइकतु यदखुलूना अलैहिम मिन कुल्ली बाब सलामुन अलैकुम तिबतुम फदखुलूहा खालिदीन। फरिश्ते उन पर हर दरवाजे से दाखिल होंगे, कहेंगे सलाम हो तुम पर, तुम बहुत अच्छे रहे, अब यहाँ हमेशा के लिए दाखिल हो जाओ। और आपस में भी जन्नती एक दूसरे को सलाम कर रहे होंगे। وَيُلَقَّوْنَ فِيهَا تَحِيَّةً وَسَلَامًا, वो उसमें दुआए खैर और सलाम से इस्तकबाल किए जाए। طِبْتُمْ طَابَ का माना होता है किसी चीज का पाकीजा और हलाल होना, पाकीजा भी और हलाल भी। असल में तय्यब उसे कहते हैं जिससे इंसान के हवास भी लज्जत महसूस करे और नफ्स भी। तय्यब चीज कौन सी कि इंसान मसलन कोई ड्रिंक पिए जिससे उसको टेस्ट भी अच्छा है और फिर उस पीने के बाद उसके सारे जिस्म के अंदर उसकी खुशबू भी अच्छी हो, देखने में रंग भी अच्छा हो, और जब पिए इंसान तो उसको महसूस हो कि उसने वाकई कोई चीज एंजॉय की है। इसी तरह अगर खाने की कोई चीज है तो उसमें भी रंग खुशबू टेस्ट वगैरह कि जिसमें नफ्स और हवास, नफ्स यानी जो अंदर की खुशी है और हवास जो हमारे टेस्ट वगैरह है, समात दिख और बसारत वगैरह है, ये हवास है, ये सब खुशी महसूस करें, लज्जत महसूस करें। तो तुम बहुत अच्छे रहे यानी अब यहाँ तुम्हारे लिए खुशियां ही खुशियां, तुम्हें वो चीजें मिलेंगी जिससे तुम्हारे हवास भी लज्जत पाएंगे और तुम्हारा नफ्स भी खुश हो जाएगा। और ये पाकीजा लोगों की जजा है जो बहुत पाकीजा होगी। और ये ऐसे लोग हैं कि जो इसी हाल में फौत भी हुए थे, الذين تتوفاهم الملائكة طيبين يقولون سلام عليكم ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون, जिन्हें फरिश्ते इस हाल में कब्ज करते हैं कि पाक होते हैं, यानी उनके दिल और उनके उनके जिस्मानी तहारत भी और वैसे भी ओवरऑल, वो कहते हैं सलाम हो तुम पर, जन्नत में दाखिल हो जाओ उसके बदले जो तुम किया करते थे। ये मौत के वक्त फरिश्ते आकर खुशखबरी देते हैं और इसी तरह जन्नत में भी ऐसी ही खुशखबरी मिलेगी। फदखुलूहा खालिदीन, अब यहाँ हमेशा हमेशा रहोगे, यहाँ से कहीं और नहीं जाना जाओगे और वो जाना चाहेंगे भी नहीं। बाज़ लोग कहते हैं कि एक जगह रह के बोर नहीं हो जाएंगे। हाँ, दुनिया में ऐसे जरूर होता है, अगर आप किसी एक घर में रह रहे हैं काफी दिन से तो फिर आपको वो घर पुराना लगने लगता है, तो वो आपको यूं लगता है कि जैसे लाइफ यानी बोरिंग हो गई है, स्टिल हो गई है, तो कुछ कहीं और मूव करना चाहिए। लेकिन जन्नत के बारे में आता है ला यबगूना अनहा हिवला, वो वहां से कहीं मूव नहीं होना चाहेंगे, जो उनके पास नेमतें होंगी उन्हीं को एंजॉय करते रहेंगे, उनके अंदर ही इतनी वैरायटी होगी कि वो कहीं खत्म ही नहीं होगी वो लज्जत और वो सब कुछ। वकालु अल्हम्दुलिल्लाहि अल्लज़ी सदक़ना वअदा, और वो कहेंगे अल्लाह का शुक्र है जिसने हमसे अपना वादा सच कर दिखाया, यानी रसूलों की जबानी अल्लाह ने हमसे जो वादा किया था कि हम अगर ईमान ले आए और हमने नेक अमल किए तो वो हमें जन्नत अता करेगा, तो अल्लाह ताला ने अपना वादा पूरा करके हमारी आरजू पूरी कर दी, हमारी उम्मीदों पे पूरा उतरा ये सब कुछ। और इसका जिक्र खासतौर पर इस वादे का जिक्र सूरत अल आराफ में भी आता है, वनादा असहाबुल जन्नति असहाबन नार أن قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا قالوا نعم। और जन्नत वाले आग वालों को आवाज देंगे कि हमने तो वाकई वो वादा सच्चा पा लिया जो हमसे हमारे रब ने किया था, तो क्या तुमने भी वो वादा सच्चा पा लिया जो तुमसे तुम्हारे रब ने किया था? वो कहेंगे हाँ, यानी रब के वादे सच्चे हुए, पूरे हुए। आज हमें यकीन नहीं आता इसलिए हमारे अमल में कोताही होती है, अगर हमें यकीन पक्का हो जाए ना कि जो हम करेंगे अच्छा उसका अच्छा ही बदला मिलेगा,
تو پھر اس کام میں انسان جان کی بازی لگا دیتا ہے. وقال الحمدللہ, جنتی جنت میں پہنچ کے اللہ کا شکر ادا کریں, اور یہ وہی لوگ ہوں گے جو دنیا میں بھی اللہ کا شکر ادا کرتے رہتے ہیں. وقال الحمدللہ الذی اذهب عنا الحزن ان ربنا لغفور شکور, وہ کہیں گے سب تعریف اللہ ہی کے لیے جس نے ہم سے غم دور کر دیا. وہ ایک غم اور فکر پریشانی دنیا کی چیزوں کی بھی لگی رہتی ہے, آخرت کی بھی ساتھ لگی بھی ہوتی ہے کہ پتہ نہیں وہاں ہمارا کیا بنے گا. بے شک ہمارا رب یقیناً بہت بخشنے والا نہایت قدردان ہے. الذي احلنا دار المقامه من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب, کہ جس نے ہمیں اپنے فضل سے دائمی قیام کے گھر میں یعنی جنت میں لا اتارا, اس میں ہمیں نہ کوئی جسمانی مشقت پہنچے گی نہ کوئی ذہنی تھکاوٹ ہوگی. اب آرام ہی آرام ہے, نہ جسم تھکے گا نہ روح تھکے گی. واورثنا الارض نتبوأ من الجنه حيث نشاء, اورثنا الارض یعنی اس نے ہمیں زمین کا وارث بنا دیا, اب ہم اس وسیع اور اس جنت میں جہاں چاہیں پڑاؤ ڈالیں گے اور ہمیں کسی سے کوئی جھگڑا نہیں کرنا پڑے گا. اس بات کی اہمیت کو آپ یوں سمجھ سکتے ہیں, دنیا میں آپ دیکھیں کہ جو اچھی لوکیشنز ہوتی ہیں وہاں پر جب کوئی سکیم بنتی ہے تو لوگوں کو وہاں پر پلاٹ لینے میں گھر خریدنے میں کتنے کمپٹیشن کا سامنا کرنا پڑتا ہے. بعض اوقات کچھ لوگ جو پہلے لینے میں کامیاب ہو جاتے ہیں وہ ان لیے ہوئے فائلز کو لاکھوں میں پھر آگے بیچ رہے ہوتے ہیں, یعنی اتنی زیادہ ویلیو ہوتی ہے ان گھروں کی. تو ہر کوئی اس بات پہ پریشان ہوتا ہے کہ پتہ نہیں ہمیں وہاں ملے گا یا نہیں. اسی طرح اگر کوئی آپ نے کوئی لینڈ, کوئی ہاؤس کسی بھی جگہ دنیا میں اپنی پسند کا لینا ہو اور آپ اگر دیکھ رہے ہو اس کو, تو صرف آپ ہی نہیں ہوں گے دیکھنے والے لینے والے بلکہ کوئی اور پارٹیز بھی ہوں گی. پھر ان کے درمیان جب ٹینڈرز کھلتے ہیں تو کمپٹیشن ہوتا ہے, اب وہ ایک اگر لے جاتا ہے تو باقی وہ دیکھتے رہتے ہیں کہ اوہ اتنی اچھی لینڈ تھی, اتنا اچھا, اتنی اچھی لوکیشن تھی, اتنی اچھی پرائم لوکیشن کی جگہ تھی, وہ ہمیں نہیں ملی. یعنی دنیا میں آپ کہیں بھی یہ گھر بنا لیں آپ کبھی بھی مطمئن نہیں ہوں گے, کیونکہ اس سے اچھا کہیں اور دیکھ لیں گے تو پھر دل اس پہ آ جائے گا, پھر اپنا پرانا لگنے لگے گا. جنت میں نتبوأ من الجنت حيث نشاء, ہم جنت میں جہاں چاہیں اپنا گھر بنا سکتے ہیں, کوئی مشکل نہیں, کوئی رکاوٹ نہیں. یہ بات اس کو زیادہ سمجھ میں آ سکتی ہے جو ایسے کسی مسئلے سے گزرا ہو, وہاں اپنی پسند کی جگہ ہوگی, وہاں کہیں دور نزدیک کی بات بھی نہیں ہوگی. جنت کی نعمتیں ہر جگہ اکولی, یہاں تو یہ ہوتا ہے نا کہ کسی شہر میں, کسی ملک میں, کسی لوکیشن میں زیادہ فیسلٹیز ہوتی ہیں, دوسرے میں کم ہوتی ہیں, کہیں موسم زیادہ اچھا ہوتا ہے کہیں کم ہوتا ہے, لیکن وہاں پر تو ہر نعمت ہر ایک کو میسر ہوگی. درجوں کا فرق بہرحال ہوگا, لیکن جس درجے میں بھی جس کو جگہ ملے گی وہ جہاں چاہے رہائش رکھ سکتا ہے. وَنُودُوا تِلْكُمُ أَن تِلْكُمُ الْجَنَّةُ أُورِثْتُمُوهَا بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ, اور وہ پکارے جائیں گے یہ وہی جنت ہے جس کے تم وارث بنائے گئے ہو بوجہ اس کے جو تم عمل کیا کرتے تھے, یہ تمہارے اعمال کا بدلہ تمہیں دیا جا رہا ہے. اور وہ اعمال میں عمل میں سب سے اعلیٰ درجے کا عمل کیا ہوگا؟ سورۃ مریم میں آتا ہے تِلْكَ الْجَنَّةُ الَّتِي نُورِثُ مِنْ عِبَادِنَا مَنْ كَانَ تَقِيًّا, یہ ہے وہ جنت جس کا ہم وارث ہم اپنے بندوں میں سے اسے بناتے ہیں جو متقی ہو, جو تقوی والا ہو. فَنِعْمَ أَجْرُ الْعَامِلِينَ, تو عمل کرنے والوں کا اجر کتنا اچھا ہے. یہ بات یا تو متقی خود کہیں گے یا فرشتے کہیں گے یا اللہ تعالیٰ فرمائیں گے, لیکن سبھی ایک ہی بات کریں گے کہ یہ تقوی والوں کا اجر ہے, جنت تقوی والوں کے لیے ہے, اور اجر ثواب کے معنوں میں ہے. اللہ تعالیٰ نے اپنی طرف سے فضل اور احسان کا معاملہ کرتے ہوئے اس کو اجر کہا ہے, یعنی اجر کا لفظ اجرت سے ہے. اجرت کہتے ہیں کوئی مزدوری کسی کا, یعنی ویجز جس کو کہتے ہیں, یعنی یہ تمہارے کام کا بدلہ ہے. حالانکہ جنت تو اللہ کی رحمت ہے اور اللہ کا فضل اور احسان ہے, لیکن اللہ سبحانہ وتعالی فضل فرماتے ہوئے اس کو ان کے محنت کا بدلہ قرار دیں گے. تو ان آیات سے جو بات پتہ چلتی ہے وہ یہ کہ سب سے اہم بات یہ کہ تقوی جنت میں داخلے کا سبب ہے, تقوی جنت میں داخلے کا سبب ہے. جب انسان کے اندر تقوی آ جاتا ہے نا تو اسے دنیا میں ان کاموں سے محبت ہو جاتی ہے, ان کاموں میں لذت ملنے لگتی ہے جو جنت والوں کے کام ہیں.
जो कब जन्नत में ले जाने वाले काम है। उस इंसान को अल्लाह ताला उन कामों का शौक दे देता है, उन कामों की मोहब्बत दे देता है। कोई एक काम बताइए जिससे इंसान जन्नत के रास्ते पे चल पड़ता है। दलील है इसके ऊपर, है ना, मन सलक तरीकन यल्तमिसु फीहि इल्मन सहलल्लाहु लहु तरीकन इलल जन्नत। जो ऐसे रास्ते पर चलेगा जिससे इल्म हासिल करे, अल्लाह ताला उसके लिए जन्नत का रास्ता आसान कर दे। लिहाजा उस शख्स को इल्म, इल्म के लिए निकलना, इल्म के लिए जाना, इल्म की मजलिस में बैठना, इल्म सीखना, इल्म की दुआएं करना, ये उसकी जिंदगी का सबसे बड़ा हम और गम हो जाएगा। सबसे उसकी टॉप प्रायोरिटी पर उसकी ये चीज होगी, क्योंकि इल्म की है ना, वो जब वो उस की से दरवाजा खोल लेगा तो उसको तरह तरह के और अमाल नजर आने लगेंगे, है नहीं। फिर उसमें फिर अल्लाह ताला से ताल्लुक, तकवा जो होता है ना, अल्लाह ताला से खास ताल्लुक भी होता है। अल्लाह सुभान व तआला पर इंसान का ईमान, यकीन और तवक्कुल बढ़ जाता है। अल्लाह सुभान व तआला की एक सिफत है अल हय, कि वो जिंदा है। अल्लज़ी ला यमूत, जिसको कभी मौत नहीं आएगी। हमें कुरान मजीद में कहा गया वतवक्कल अलल हय अल्लज़ी ला यमूत, आप उसको सहारा बना लें जिसको कभी मौत नहीं आएगी। इस दुनिया में भी जो शख्स अल्लाह को सहारा बना लेता है, वो अल्लाह जिसको कोई फना ही नहीं, जिसको हमेशा बका ही बका है, बाकी जितनी चीजें ना सब फानी है, चाहे कोई इंसान है, चाहे कोई माल है, चाहे कोई जायदाद, कोई चीज, यू नेम इट, या वो आपको छोड़ देंगे या आप उन्हें छोड़ देंगे, या वो आपको छोड़ देंगे या आप उन्हें छोड़ देंगे। हम देखिए, हम बाज वक्त कहते हैं कि अगर आप लैंड में पैसा डाल दें तो आपका पैसा जाया नहीं जाता, लेकिन अल्लाह ताला ऐसे ऐसे मिसाल, ऐसी ऐसी चीजें दिखाते हैं कि इंसान हैरान हो जाता है। ये जो सैलाब की वजह से तबाही आई है, उससे मैं एक वीडियो क्लिप देख रही थी कि एक शख्स कह रहा था कि पानी ने, ये कलाम की साइड थी या सवाद की कोई भी, कि पानी ने पीछे से जो मलबा लाया है वो सारा इधर लाके डंप कर दिया है। यहाँ पहले घर थे, यहाँ मस्जिद थी, या फुलां था, या फुलां था, अब ये जमीन रहने के काबिल ही नहीं रही। अब आप बताइए कि उस जमीन की क्या कीमत है, कि जिस पे कुछ बन ही नहीं सकता। वो इतने बड़े बड़े पत्थर हैं, इतना बड़ा बड़ा मलबा है कि वो आप क्रेनों से भी उठाएं तो थक जाएं, जो पानी धकेल के वहां ले आए। फिर इसी तरह जब सैलाब आता है तो दरियाओं में जो कटाव आते हैं, हमारी नानी थी तो उन लोगों ने माइग्रेट किया था गुजरात से सरगोधा की तरफ, यानी चले गए थे उस तरफ, तो वो हमें बचपन में कुछ कहानियां सुनाती थी। हमारी जमीनें होती थी तो वो कटाव में आ गई थी, समझ नहीं आती कटाव में क्या आ गई थी, मतलब ये था कि सैलाब आया, पानी के रेले आए और जो फसलों वाली जमीनें थी वो सारी जमीन वो बहा के वो ले गया और उधर पानी खुद दरिया का हिस्सा बन गया, यानी वो जमीन दरिया में आ गई, कटाव में आ गई, कट गई उधर से। अब किससे क्लेम करेंगे आप, जा किससे लड़ेंगे? बिल्कुल लोग, यानी घर, फसलें, हर चीज तबाह, खाली हाथ उठो यहां से, चलो कहीं और। आप जमीन पे सहारा, जमीन को सहारा बनाते हैं, आप अपने मकान को अपना सहारा समझते हैं, आप किसी अपने वालदैन को, अपने औलाद को, अपने शोहर को, अपने बच्चों को किसको सहारा समझ, जिस मर्जी को सहारा बना लें। दुनिया के सारे सहारे कमजोर हैं, मकड़ी का जाला है, मकड़ी के जाले को आप हाथ डालें तो आप ही गिरेंगे, उसने तुम्हें सहारा नहीं देना। इसलिए इनको सहारा नहीं समझे, इनको इंजॉय करें, इनकी कदर करें, इन पर, इनके होने पर शुक्र करें, लेकिन अगर नहीं तो अपनी जिंदगी फना ना करें। सहारा अल्लाह को ही समझे कि वो तो है, वो तो नहीं मरेगा। लिहाजा इंसान का यानी तकवा जो है इंसान को अल्लाह सुभान व तआला के ऊपर ऐसा पक्का यकीन दिलाता है कि अगर कुछ भी नहीं है ना, तो मेरा रब है, वो मुझे रिस्क भी देगा, वो मेरे लिए हर चीज का बंदोबस्त करेगा, वो मेरी दुनिया और आखिरत दोनों का मालिक है। तो इंसान के गम दूर हो जाते हैं, फिर इंसान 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 की परेशानी खत्म हो जाती है। आज सुबह ये खातून बार बार कोई फोन करती थी, बिल्कुल नया नंबर था, मैं समझ नहीं आ रही, आखिर मैंने उठा लिया तो बस रो रही थी। मसला क्या था कि शौहर ने छोड़ दिया, किसी और औरत के पास चला गया, ये 20 साल पहले की बात है। छोटे छोटे 3 बेटे थे, उनको अकेले पाला, शादी नहीं की, अकेले पाला, सारी जिंदगी तकलीफ उठाई। अब 2 बेटों की शादी हुई है, वो पलट के नहीं पूछते, तीसरा अपने दोस्तों में है, माँ बिल्कुल अकेली है। कहती उन तीनों को मुझसे कोई दिलचस्पी नहीं, कोई दिलचस्पी नहीं, मैं क्या करूं। मैंने उनको यही आयत सुनाई, कोई भी तरीका हम इख्तियार करें जिससे हमारा अल्लाह ताला की जात पर यकीन पुख्ता और हम इंसानों से तवक्कुआत काट दें। दूसरे सहारे टेम्परेरी है, मकड़ी का जाला है। तो अहले जन्नत की खूबी क्या है अल्लाह से ताल्लुक में, कि वो अल्लाह को अपना सहारा बनाते हैं
और न जाहिर में नजर आने वाले सहारों को सहारा नहीं समझते, उनका भरोसा अल्लाह पर होता है। फिर एक और खूबी उनकी क्या होती है कि नजर आने वाली चीजों की मोहब्बत में ऐसा गिरफ्तार नहीं होते कि अपने रब को भूल जाए। उनके दिल में अल्लाह की मोहब्बत हर चीज की मोहब्बत से ज्यादा होती है, चाहे माल हो, औलाद हो, दोस्त हो, कोई भी चीज हो। ऐसा नहीं कि उनसे मोहब्बत नहीं करते, लेकिन इन चीजों की मोहब्बत अल्लाह की मोहब्बत पे गालिब नहीं आती, अल्लाह की मोहब्बत इन चीजों पे गालिब आती है। और जब अल्लाह की मोहब्बत गालिब आती है ना, फिर जब नमाज का वक्त होता है ना, तो हम बैठे नहीं रह जाते, हम उठ के अल्लाह के हुजूर चल पड़ते हैं। जब फिर ये रिश्ते और ये सब हमें अल्लाह के रास्ते में देने से रोक नहीं सकते, वरना क्या होता है, इंसान बुखल क्यों करता है, किसके लिए बुखल करता है, किसके लिए माल जमा करता है? अगर सोचे तो हमारी अपनी जाति जरूरत कितनी है, हम कितना खा लेंगे, कितना पहन लेंगे, कहाँ लगाना है हमने, कहाँ ले जाना है, कि हम सदका भी नहीं करते। आ जाके हम फिर बच्चों के लिए, बच्चों के लिए, बच्चों के लिए, हम बच्चे फिर जब अपना मुंह दिखाते हैं तो फिर हमें परेशानी होती है। फिर इसी तरह दुनियावी चीजों के खौफ से, एक तरफ मोहब्बत है दूसरी तरफ खौफ है, दुनियावी चीजों के खौफ से ज्यादा अल्लाह का खौफ होता है। ये जन्नत वालों की खसूसियात बता रही हूँ, नेम अजरुल आमिलीन, ये सब अमल से ताल्लुक रखता है। फिर ऐसा शख्स जन्नत में जाने वाला रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत से अपनी मर्जी, अपनी अकल से ज्यादा मोहब्बत करता है, यानी अपने माँ बाप के तरीके, अपने तरीके, कल्चर, माहौल, इन सब चीजें, ये सब पीछे है, मेरे नबी की सुन्नत सबसे आगे है। फिर एक तरफ दुनिया की मसलियत होती है, एक तरफ आखिरत की। जो जन्नत कमाने वाले होते हैं वो आखिरत की मसलियतों और फायदों को प्रायोरिटी पर रखते हैं कि क्या चीज मुझे वहां फायदा देगी। फिर इसी तरह हक को इग्नोर करने की बजाय हक को मान लेना उन्हें ज्यादा पसंद होता है, हकीकत को कबूल करते हैं। वो गफलत में कहके लगाने से ज्यादा तन्हाई में अल्लाह के सामने रोने को ज्यादा पसंद करते हैं, उनको उसमें ज्यादा लुत्फ आता है। किसी के साथ कोई शिकायत हो जाए, कोई नाराजगी हो जाए, तो उससे इंतकाम लेने की बातें नहीं सोचते, उसको माफ करने का सोचने लगते हैं, क्योंकि अल्लाह ताला को माफ करने वाले पसंद है। फिर इसी तरह किसी के हुकूक गसब करने के बजाय हुकूक देने वाले होते हैं, उनके दिल के अंदर हसद, बोग्स, नफरत के जज्बात नहीं होते, बल्कि किसी के बारे में बुरी राय कायम करने से ज्यादा उनको क्या पसंद होता है, अच्छी राय कायम करें। जब हम किसी के बारे में अच्छी राय कायम करते हैं तो फिर क्या होता है, तो दुनिया भी जन्नत बन जाती है। इसीलिए इमाम इब्ने तैमिया कहते हैं कि दुनिया में भी एक जन्नत है, जो शख्स दुनिया की जन्नत का जायका नहीं चखेगा वो आखिरत की जन्नत में नहीं जा सकता। इन्ना फिद दुनिया जन्नतुन मन लम यदखुलहा लम यदखुल जन्नतुल आखिरा। इसका मतलब क्या है, इसका मतलब यह है कि दुनिया की जन्नत यह है कि वो आदमी, वो आमाल जो इंसान को जन्नत में ले जाने वाले हैं, वो उसके लिए ज्यादा महबूब बन जाते हैं बनिस्बत उन आमाल के जो उसकी दुनिया को बड़ा खूबसूरत बनाते रहते हैं। यानी जिस शख्स को जन्नत में जाने का शौक लग जाएगा ना, उसको जन्नत में की तरफ ले जाने वाले आमाल का भी शौक लग जाएगा, उन चीजों की मोहब्बत उसके दिल में आ जाएगी। अब मसलन जन्नत से रोकने वाली कौन सी चीजें हमें मालूम है ना, जैसे तकब्बुर, राय बराबर भी तकब्बुर जो है वो जन्नत में जाने से रुकावट डाल देगा कि मैं बड़ी चीज हूं, मेरी बात ज्यादा इंपॉर्टेंट। वो क्या करेगा, कहीं भी झुक जाएगा, किसी के साथ भी हम्बल होगा, चाहे अपने से छोटा हो, बड़ा हो, कोई भी, उसको मुश्किल में सबर करना मुश्किल नहीं लगेगा। देखिए ये भी एक बहुत बड़ी आजमाइश होती है कि इंसान पे तकलीफ आए और फिर उससे सबर हो ना सके, सबर की तौफीक ना मिलना, ये बहुत बड़ी अजियत और अजाब है। तकलीफ तो जो होती है सो होती है, लेकिन अगर इंसान उस तकलीफ पर सबर कर जाता है तो तकलीफ हल्की हो जाती है, और अगर सबर नहीं कर सकता तो इंसान अपने आप को मार डालता है। तो इसलिए जन्नती लोगों की जो सिफात होती है वो क्या कि उनके अंदर सब्र आला दर्जे में होता है, शुक्र आला दर्जे में होता है, वो नुमाइशी कामों से दिलचस्पी कम रखते हैं, खामोशी से नेकी करना चाहते हैं, वो अपनी नेकी का चर्चा नहीं करते फिरते कि मैं ये कर रहा हूं, मैं फुलां के लिए ये कर रहा हूं, मैंने फुलां के लिए ये जो कर सकते कर सकते, जो नहीं कर सकते नहीं करते। और सबसे बढ़कर वो जो एक अल्लाह ताला के कुर्ब का एहसास है ना, तकवा के साथ ये आता है, कुर्ब का एहसास, दिल ही दिल में रब को पुकारना, चुपके चुपके रब को पुकारना, हर चीज में उससे उम्मीद लगा बैठना,
हर हाल में उसकी तरफ रुजू करना, हर चीज में उस, यानी हम सब अपना टेस्ट भी करें कि जब कोई तकलीफ आती है तो पहले कौन याद आता है, पहले किसकी तरफ रुजू करते हैं, पहले किससे बात करते हैं, पहले किससे मदद मांगते हैं। तो जो शख्स अल्लाह के करीब होता है वही जन्नत से भी करीब होता है। तो इसका आगाज दुनिया में हो जाता है और इसीलिए दुआएं करता है इंसान, रब्बि इब्निली इंदक बैतन फिल जन्नत। हजरत आसिया, उनको समझ आ गई थी ये बात कि जन्नत का असल हुसन क्या है, अल्लाह का कुर्ब। तो ऐसा शख्स दुनिया में भी ऐसे आमाल करता है कि जिससे उसे अल्लाह का कुर्ब महसूस होता है। तो फनेमा अजरुल आमिलीन, अमल करने वालों का अजर कितना बड़ा है। फिर इस आयत से ये पता चलता है कि अहले जन्नत हर किस्म की मुसीबत से सलामती में होंगे, उनकी तकरीम की जाएगी, निहायत खुशहाल होंगे, कभी बीमार ना होंगे, कभी मरेंगे नहीं, कभी बूढ़े नहीं होंगे, कभी बेआराम नहीं होंगे, कभी कोई तकलीफ आएगी ही नहीं, बल्कि जन्नत अल्लाह के मेहमानों की रहने की जगह है। नुजुल मिन गफूर, नुजुल कहते हैं वो खाना जो मेहमान के लिए तैयार किया जाता है घर के खाने से हटकर, तो वहां वो अल्लाह के मेहमान होंगे। सूरत आले इमरान में आता है, लाकिनिल लजीना तक्व रब्बहुम लहुम जन्नतुन तजरी मिन तहतिहल अनहार خالدين فيها نزلا من عند الله وما عند الله خير للابرار। लेकिन वो लोग जो अपने रब से डर गए उनके लिए बागात हैं, यानी तकवा वालों के लिए, जिनके नीचे से नहरें बहती हैं, हमेशा उनमें रहने वाले हैं अल्लाह के पास से मेहमानी के तौर पर। ये बागात क्या है? अल्लाह के पास से मेहमानी के तौर पर, और जो कुछ अल्लाह के पास है वो नेक लोगों के लिए ज्यादा बेहतर है, वहां बेहतरीन रहने की जगह होगी। अस्हाबुल जन्नत यौम इज़िन खैरुम मुस्तकर्रम व अहसनु मकीला। उस दिन जन्नत वाले ठिकाने के एतबार से निहायत बेहतर और आरामगाह के एतबार से बहुत अच्छे होंगे। फिर इसी तरह फरिश्ते भी जन्नत के हुस्न जमाल से मरूब हो जाएंगे। वाह कि कैसी जगह है। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह अज़्ज़ा व जल्ला ने जन्नत की दीवार का सोने और चांदी की ईंट से इहाता किया, बाउंड्री वॉल। फिर उसमें नहरें खोदी, उसके दरख्तों को काश किया। बस जब फरिश्तों ने उसके हुस्न जमाल को देखा तो कहा, तूबा लकी मनाजिल अल मुलूक, ए जन्नत तू कितनी खुश नसीब है, तू बादशाहों की मंजिल है, यानी तुझमें जो लोग आकर रहेंगे वो बादशाह ही होंगे, दुनिया के बादशाह मुराद नहीं, मतलब बादशाहों की तरह उनसे ट्रीट किया जाएगा। अबू सईद कहते हैं, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह तबारक व तआला ने जन्नत को पैदा किया इस तरह के, एक ईंट सोने की थी, एक ईंट चांदी की, उसका गारा कस्तूरी का था। अल्लाह ताला ने उससे कहा, कलाम कर। जन्नत ने कहा, कद अफलह अल मुमिनून, मोमिन फलाह पा गए। तो कामयाबी के लिए जरूरी है ईमान। तो जन्नत की मट्टी सफेद रंग की है। दुनिया में भी आपने कुछ बीचेस देखे होंगे जिन पे व्हाइट सैंड होती है और ब्लू वाटर होता है, बहुत ही खूबसूरत लगते हैं। जो कीनिया में इत्तफाक हुआ था ऐसे बीचेस देखने का, तो कीनिया था या कोई, बहरहाल उधर ही व्हाइट सैंड थी और ऑस्ट्रेलिया में शायद, तो पहली दफा इत्तफाक हुआ था, क्योंकि मेरे जहन में हमेशा मट्टी का रंग ब्राउन ही था, क्योंकि जब से पैदा हुए तो इसी रंग की मट्टी देखी थी। सीरिया में रेड कलर की मट्टी थी। जब हम सीरिया में दाखिल हुए, सुभान अल्लाह, आंखें उठती नहीं थी जमीन से, सुर्ख मट्टी और सब्ज दरख्त, इतना खूबसूरत मंजर था। तो बहरहाल अल्लाह सुबहान तआला ने जन्नत में तो मालूम नहीं कैसे कैसे रंग बनाए हैं। फिर ये कि रहने वाले भी उसमें इंतहाई खूबसूरत होंगे, सिर्फ लैंडस्केप ही खूबसूरत नहीं बल्कि लोग भी खूबसूरत हैं। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आदमी अपनी तखलीक की तकमील से पहले मर जाए, यानी अभी पूरा इंसान नहीं बना और फौत हो गया, कच्चा बच्चा जिसको कहते हैं, या इंतहाई उम्र रसीदा, हाथ से ज्यादा बूढ़ा के शक्ल पहचानी नहीं जाती, और लोग इन दो उम्रों के दरमियान ही होते हैं, ऐसे बिल्कुल बहुत छोटे, और या फिर, लेकिन सबको 33 साल का जवान बनाकर उठाया जाएगा। अगर वो जन्नती हुआ तो आदम अलैह सलाम की साख, यूसुफ अलैह सलाम की शक्ल यानी सूरत खूबसूरती, और अय्यूब अलैह सलाम के दिल पर होगा, दिल अय्यूब अलैह सलाम जैसा, जो इतना मेहरबान और सब्र वाला। अहले जन्नत जन्नत में ना थूकेंगे, ना नाक से कोई आलाइश आएगी, ना पेशाब पखाना करेंगे, पसीना भी मस्त का होगा, एक जैसे अखलाक होंगे, यानी सब एक जैसे मामला करेंगे एक दूसरे से। दुनिया में ये नहीं होता, यानी आप किसी के साथ कितना भी अच्छा मामला करें, जरूरी नहीं कि आपको सब जवाब में अच्छा ही रिस्पॉन्स दे, लेकिन वहां हर कोई दूसरे से अच्छा ही कर रहा होगा। ला इख्तिलाफ बैनहुम वला तबाग़ुज़ क़ुलूबुहुम क़ल्बुन वाहिद,
उनके दरमियान ना कोई इख्तलाफ होगा ना आपस में बुग्ज होगा, उनके दिल एक इंसान के दिल की तरह होंगे। फिरदौस जन्नत का आला तरीन मकाम है, सबसे आला और अफसर और खूबसूरत तरीन हिस्सा है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम अल्लाह से जब भी जन्नत का सवाल करो तो जन्नतुल फिरदौस का सवाल करो, आला तरीन चीज मांगो, बेस्ट। फिर जन्नत के दरख्त, जन्नत में एक दरख्त इतना बड़ा है कि सवार उसके साय में 100 साल तक चलेगा फिर भी साया खत्म नहीं होगा। अगर तुम्हारा जी चाहे तो इस आयत की किरात कर लो, वो ज़िल ममदूद। फिर तरह तरह के खानों वाला दरख्त, उतबा बिन अब्द सलमी से रवायत है, कहते हैं मैं रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास बैठा हुआ था तो एक अराबी आया, उसने कहा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने आपको जन्नत के बबूल नामी दरख्त का तस्करा करते हुए सुना है, मेरा ख्याल है कि दुनिया में तो वो सबसे ज्यादा कांटों वाला दरख्त होता है। आपने फरमाया अल्लाह ताला जन्नत में बबूल दरख्त के हर कांटे के बदले खस्सी बकरे के खुशिये की तरह एक चीज पैदा करेगा, उसमें 70 रंग के खाने होंगे और हर एक का रंग दूसरे के रंग से मुख्तलिफ होगा। दुनिया में खाना वही अच्छा लगता है जिसका कलर भी अच्छा हो, टेस्ट कितना भी अच्छा लगे काला काला सा हो तो नहीं दिल चाहता खाने को। तो वहां पर एक दरख्त और दरख्त में पता नहीं कितने कांटे हैं, आप गिन तो नहीं सकते, हर कांटे के अंदर 70 खाने हैं और उनमें से हर एक का रंग मुख्तलिफ है, तो कितनी वैरायटी होगी और आप जितना भी खाते रहे खत्म ही नहीं होगा। दरख्तों के साए भी बहुत घने होंगे। हम वाजवाज हम फी जिलाल अलल अराइक मुत्तकियून, घने सायों में तख्तों पर तकिये लगाए होंगे, यानी गार्डन्स में भी बैठे होंगे, महल्लात में भी, गार्डन्स में भी, अंदर भी बाहर भी, बेशुमार फल होंगे। लकुम फीहा फाकिहतुन कसीरा मिन्हा ताकुलून, तुम्हारे लिए उसमें बहुत से मेवे होंगे जिनमें से तुम खाओगे। वफाकिहतुन मिम्मा यतखय्यरून, और उन्हें वो फल खाने को मिलेंगे जो वो पसंद करेंगे, यानी आपकी अपनी चॉइस भी होगी। और फिर कभी खत्म नहीं होंगे वो फल, वफाकिहतुन कसीरतन ला मक्तूअतन वला ममनूआ, और रोके भी नहीं जाएंगे। दुनिया में तो ये होता है ना कि अगर आप बच्चा एक बनाना से दूसरे पे हाथ बढ़ाए तो माँ कहती है नहीं बस काफी है, इतना ही काफी, पेट खराब हो जाएगा। फिर खुशबूदार पहाड़ों से नहरें बहेंगी, ऊपर से आबशारें आएंगी। अनस बिन मालिक कहते हैं कि मेरा ख्याल है तुम समझते हो कि जन्नत की नहरें जमीन में गढ़ों की शक्ल में होंगी, हरगिज नहीं, अल्लाह की कसम बेशक तो वो तो जमीन की सतह पर बहने वाली नहीं, ऊपर से आबशारों की शक्ल में आने वाली हैं। उनका एक किनारा मोतियों का, दूसरा याकूत का है, उनकी मट्टी खालिस कस्तूरी की है। अब आप खुद सोचें कि व्हाइट और रेड अगर वो लगे हुए हों किनारों पर तो क्या खूबसूरत मंजर होगा। फिर बुलंदों वाला घर होंगे, ऊंचे, अब देखो कि जिन घरों की छतें बहुत लो होती है उन्हें बहुत घुटन होती है, जितनी हाई रूफ होती है उतना मजे का होता है। फिर ऊंची नशिस्तें होंगी बैठने के लिए, फिर सोने और जवाहरात से बने हुए तख्त होंगे, खूबसूरत बिस्तर होंगे इस्तबरक के, रेशम के, व लिबासुहुम फीहा हरीर, पहनने के लिए लिबास भी रेशमी होगा। जन्नत के रुमाल भी बड़े खूबसूरत होंगे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रेशम का एक कपड़ा हदीये में पेश किया गया तो सहाबा उसको छूने लगे, देखने लगे कितना मुलायम है। आपने फरमाया तुम्हें इस पे हैरत है, हमने अर्ज किया जी हाँ। आपने फरमाया जन्नत में साद बिन मुआज के रुमाल इससे भी अच्छे हैं। फिर सोने और मोती के कंगन होंगे, सोने के बर्तन होंगे, बहुत से मशरूबात होंगे। मुत्तकीन फीहा यदऊन फीहा बिफाकिहतिन कसीरतिन व शराब, उनमें तकिये लगाए हुए होंगे, उनमें से बहुत से फल और मशरूब मंगवा रहे होंगे। वो पाकीजा और लजीज शराब होगी। व सकाहुम रब्बुहुम शराबन तहूरा, उनका रब उनको शराब तहूर पाकीजा शराब पिलाएगा, रब खुद पिलाएगा, कितनी बड़ी मेहमानी और कितनी बड़ी इज्जत है। बीवियां भी पाकीजा होंगी। वला हुम फीहा अजवाज मुतहरा, यानी जिस्मानी तौर पर भी पाकीजा और अखलाक में भी पाकीजा होंगी। जवान और फुर्तीले खादिम होंगे, भागने दौड़ने वाले। वयतूफ अलैहिम विल्दान मुखल्लदून इज़ा रअयतहुम हसिबतहुम लुलुअम मंसूरा, उनकी खिदमत के लिए ऐसे लड़के दौड़े फिर रहे होंगे जो हमेशा लड़के ही रहेंगे, जब तुम उन्हें देखो तो समझो कि वो बिखरे हुए मोती हैं। यानी मोती अगर कभी तस्बीह टूटे और आप ये हार टूट के गिरे जमीन पर पक्के फर्श पर तो वो उछल भी रहे होते हैं और ऐसे दूर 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 जा रहे थे, आप उनके पीछे भाग रहे होते हैं तो वो गुंज जाएगा वहीं, घुस जाएगा कहीं। तो इससे एक इमेजिनेशन में एक चीज आती है कि किस तरह वो खादिम भागे फिर रहे होंगे जैसे मोती इधर उधर भाग रहे होते हैं। जन्नत में हुस्न जमाल को बढ़ाने वाले बाजार भी होंगे। अहले जन्नत के लिए एक बाजार लगाया जाएगा जहां वो हर जुमे को आएंगे,
उस बाजार में मस्क के टीले होंगे और जब उसकी तरफ निकलेंगे तो हवा चलेगी जिससे उनके चेहरों, कपड़ों और घरों में मस्क की खुशबू भर जाएगी और उससे उनके हुस्न जमाल भी और ज्यादा हो जाएगा, उसमें भी इजाफा हो जाएगा। जब अपने घर वालों के पास वापस आएंगे तो वो कहेंगे यहां से जाने के बाद तो तुम्हारे हुस्न जमाल और बढ़ गया। वो कहेंगे हमारे पीछे तुम्हारा हुस्न जमाल और ज्यादा बढ़ गया। यानी जब लोग एक दूसरे से मिलेंगे और अगली दफा दोबारा मिलेंगे तो और ज्यादा खूबसूरत होंगे। जन्नत में हर ख्वाहिश पूरी होगी और ये जिंदगी हमेशा हमेशा की है और जन्नत में सबसे बड़ी नेमत अल्लाह का दीदार है। लिल्लज़ीना अहसनुल हुस्ना वज़ियादा, और अल्लाह के दीदार से बढ़कर कोई चीज उन्हें महबूब ना होगी। तो बहरहाल इंसान को जन्नत में ले जाने वाले आमाल से मोहब्बत होनी चाहिए ताकि इंसान इन नेमतों को एंजॉय कर सके, और उसके लिए बड़ा जरूरी है कि इंसान का खात्मा हुस्न खात्मा हो, ला इलाहा इल्लल्लाह पर मौत हो, कलमा तौहीद पर, और जिंदगी में ईमान और अमल साले के साथ अपनी जिंदगी गुजारे और खासतौर पर अपने अंदर तकवा पैदा करे, बुनियादी इबादात की पाबंदी करे, पांचों नमाजों की हिफाजत करे, सदका दे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जो अल्लाह का चेहरा चाहने के लिए सदका करे और उसी पर उसका इख्तिताम हो तो वो जन्नत में जाएगा। एक शख्स ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर होकर अर्ज किया मुझे ऐसा अमल बता दीजिए जो मुझे जन्नत के करीब कर दे, जहन्नम से दूर कर दे। हम सब का भी यही सवाल है। आपने फरमाया अल्लाह की इबादत करो और उसके साथ किसी को शरीक ना करो, शिर्क से तौबा करो, नमाज कायम करो, जकात दो और अपने रिश्तेदारों से सिला रहमी करो, रिश्ते जोड़ के रखो। इसी तरह वालदैन के साथ नेकी करना जो है वो जन्नत में ले जाने वाले कामों में से है। हजरत आयशा कहती है रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मैं सोया तो मैंने ख्वाब में अपने आप को जन्नत में देखा, तो वहां मैंने एक कारी के कुरान की तिलावत की आवाज सुनी। मैंने पूछा ये कौन है? मुझे बताया गया कि ये हारिसा बिन नौमान है। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे कहा यही नेकी है, यही नेकी है। और हारिसा बिन नौमान लोगों में से अपनी वालदा के साथ बहुत ज्यादा हुस्न सलूक करने वाले थे। फिर खाना खिलाना और उम्दा कलाम करना। हानी बिन यजीद कहते हैं मैंने कहा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कौन सी चीज जन्नत को वाजिब करती है? आपने फरमाया तुम उम्दा कलाम और खाना खिलाने को लाजिम पकड़ लो। फिर मरीज की इयादत, कोई बीमार हो तो उसकी उम्दा यानी कि अच्छी गुफ्तगू, प्यार से मोहब्बत से बात करो दूसरे से। फिर मरीज की इयादत और अल्लाह की खातिर किसी से मुलाकात के लिए जाना, कोई मकसद गरज और ना हो। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जो किसी बीमार की इयादत या अपने दीनी भाई से मुलाकात करने के लिए जाता है तो आसमान से एक फरिश्ता ऐलान करता है कि तुम भी पाक हो, तुम्हारा चलना भी पाक है और तुमने जन्नत में घर बना लिया। जब अल्लाह ताला किसी के साथ भलाई का इरादा करता है तो उसके जरिए दूसरों की जरूरतें पूरी करवाता है। अल्लाह ताला खुद तो आसमान से नहीं फेंकते ना चीजें, बंदे ही सबब बनते हैं। एक हदीस में आता है अब्दुल्ला बिन उमर रजी अल्लाह अन्हु रिवायत करते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया बेशक अल्लाह के कुछ बंदे ऐसे हैं जिन्हें अल्लाह ने नेमतों के साथ खास किया है, यानी उन्हें बहुत नेमतें दी हैं ताकि वो अल्लाह के बंदों को फायदा पहुंचाएं। और हम क्या समझते हैं कि हमें नेमतें मिली है किस लिए? कि हम खुद खूब इंजॉय करें और अल्लाह उनको उन नेमतों में उस वक्त तक बरकरार रखता है जब तक वो उन्हें खर्च करते रहते हैं, दूसरों के साथ शेयर करते रहते हैं। बस जब वो लोगों से उन नेमतों को रोक लेते हैं, नहीं देते उनको, सारी अपने पास रख लेते हैं, तो अल्लाह उन नेमतों को उनसे छीन लेता है और उनको दूसरे लोगों की तरफ मुंतकिल कर देता है ताकि वो उसके बंदों के काम आए। तो कितना जरूरी है कि हम इस तलाश में रहें कि कहां किसकी कौन सी जरूरत पूरी कर सकते हैं। हम हर काम तो नहीं कर सकते लेकिन हम में से हर शख्स कुछ ना कुछ कर सकता है और वो घर बैठ के नहीं हो सकता, उसके लिए आपको लोगों से राब्ता करना ही पड़ेगा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मुझे 6 चीजों की जमानत दो मैं तुम्हें जन्नत की जमानत देता हूँ, गारंटी देता हूँ। बात करो तो सच बोलो, वादा करो तो पूरा करो, जब अमीन बनाया जाए तो अमानत का हक अदा करो, अपनी शर्मगाहों की हिफाजत करो, अपनी नजरों को झुका के रखो और अपने हाथ रोक लो यानी किसी को अजियत ना दो। फिर इसी तरह सच नेकी की तरफ ले जाता है और नेकी जन्नत की तरफ ले जाती है। हया ईमान का हिस्सा और ईमान का ताल्लुक जन्नत से है, हदीस में आता ही। फिर इसी तरह बाज़ मामूली नेकियां भी जन्नत में ले जाने का सबब बन जाती है।
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص مسلمانوں کے راستے سے کسی تکلیف دہ چیز کو ہٹاتا ہے تو اس کے لیے ایک نیکی لکھ دی جاتی ہے، اور جس کے لیے اللہ کے ہاں ایک نیکی لکھی جائے اللہ اسے جنت میں داخل فرمائے گا۔ تو یعنی کہ تکلیف دہ چیزوں کو راستے سے ہٹانا اور لوگوں کے لیے سہولت پیدا کرنا، نہ کہ اور اڑنگے کھڑے کرنا۔ اب جنت کے حصول کے لیے دعائیں بھی کرنی ہیں، کام تو بتا دیے کچھ موٹے موٹے، لیکن یہ کہ اس کے ساتھ دعا بھی، کیونکہ بعض اوقات ہم کام کر کے ضائع بھی کر دیتے ہیں احسان جتا کے۔ تو سب سے پہلی دعا تو وہی ہے جو حضرت آسیہ کی ہے، رب ابنی لی عندک بیتن فی الجنہ، اے میرے رب میرے لیے اپنے پاس جنت میں گھر بنا دے۔ اس کا بیک گراؤنڈ یوں ہے کہ ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ فرعون نے اپنی بیوی کے دونوں ہاتھوں اور دونوں پاؤں کے لیے 4 کیل گاڑ دیے تھے جب وہ فرعون اور فرعونی وہ سپیرا دیتے تھے، اور جب وہ الگ ہوتے تو فرشتے ان پہ سایہ کر لیتے۔ تو انہوں نے دعا کی، رب ابنی لی عندک بیتن فی الجنہ ونجنی من فرعون وعملی ونجنی من القوم الظالمین، اللہ میرے لیے اپنے پاس جنت میں گھر بنا، مجھے اس فرعون سے بھی نجات دے اور اس کے عمل یہ جو کیل ٹھوکے ہوئے ہیں، اور مجھے ظالم لوگ جو میرا اوپر پیرا آ کے دیتے ہیں ان سب سے مجھے نجات دے۔ تو اللہ تعالیٰ نے جنت میں ان کے گھر سے پردہ ہٹا کر ان کو گھر دکھا دیا۔ تو یہ دعا معمولی نہیں ہے، اس کو سجدوں میں بھی مانگا جا سکتا ہے۔ پھر ہے، اللہم انی اسألک الجنت واعوذ بک من النار، اے اللہ میں تجھ سے جنت کا سوال کرتا ہوں اور جہنم سے پناہ مانگتا ہوں۔ یہ دعا جو ہے آپ تشہد میں پڑھ سکتے ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک صحابی سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک شخص سے پوچھا، تم نماز میں کیا کہتے ہو؟ اس نے کہا، میں تشہد پڑھتا ہوں پھر یوں کہتا ہوں، اللہم انی اسألک الجنت واعوذ بک من النار۔ یعنی تشہد پڑھ کے، دروشی پڑھ کے جو دعائیں مانگتے ہیں نا، اس وقت یہ دعا۔ اور میں آپ کی اور معاذ رضی اللہ عنہ کی گنگناہٹ کو اچھی طرح نہیں سمجھتا تھا کہ جب آپ دعا مانگتے تو کیا مانگتے، اور معاذ رضی اللہ عنہ مانگتے تو کیا مانگتے ہیں۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہم بھی ان کے گرد ہی گنگناتے ہیں، یعنی یہی دعا ہم بھی مانگتے ہیں، یعنی جنت کا سوال کرتے ہیں اور جہنم سے پناہ مانگتے ہیں۔ پھر اسی طرح، اللہم انی اسألک الجنت، اے اللہ میں تجھ سے جنت کا سوال کرتا ہوں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو مسلمان 3 بار جنت کا سوال کر لے تو جنت خود کہتی ہے، اے اللہ اس بندے کو داخل کر۔ تو اس لیے اپنی روٹین میں کم از کم کسی ایک نماز کے بعد تو ضرور یہ مانگے، یا تشہد کے بعد مانگ لیں، یعنی التحیات پڑھے، دروشی پڑھے، اور اس کے بعد جو رب جالنی جہاں پڑھتے ہیں نا، اس کے ساتھ سلام سے پہلے۔ تو اللہم انی اسألک الجنت الفردوس، اے اللہ میں تجھ سے جنت الفردوس کا سوال کرتا ہوں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب تم اللہ سے سوال کرو تو جنت الفردوس کا سوال کیا کرو، کیونکہ وہ جنت کا اعلیٰ و افضل ترین مقام ہے، سب سے بہترین جگہ ہے۔ جنت ساری اچھی ہے لیکن وہ بہت ہی اچھا ہے۔ پھر ایک اور دعا ہے، اللہم انی اسألک من الخیر کلہ عاجلہ و آجلہ ما علمت منہ وما لم اعلم واعوذ بک من الشر کلہ عاجلہ و آجلہ ما علمت منہ وما لم اعلم، اللہم انی اسألک من خیر ما سألک عبدک و نبیک واعوذ بک من شر ما عاذ به عبدک و نبیک، اللہم انی اسألک الجنة وما قرب الیہا من قول او عمل واعوذ بک من النار وما قرب الیہا من قول او عمل واسألک ان تجعل کل قضاء قضیتہ لی خیرا، اے اللہ میں تجھ سے ہر قسم کی خیر مانگتا ہوں، ہر قسم، جلدی ملنے والی اور دیر سے ملنے والی، یعنی دنیا کی بھی اور آخرت کی بھی مراد ہے، وہ بھی جس کا مجھے علم ہے، وہ بھی جس کا مجھے علم بھی نہیں ہے، وہ بھی خیر ہے۔ اے اللہ میں ہر قسم کے شر سے تیری پناہ میں آتا ہوں، جلدی آنے والے سے بھی، دیر سے آنے والے سے بھی، یا پھر دنیا اور آخرت دونوں کے، جس کا مجھے علم ہے اور جس کا مجھے علم نہیں بھی، ان تمام قسم کے شر سے۔ یا اللہ میں تجھ سے وہ خیر مانگتا ہوں جو تجھ سے تیرے بندے اور تیرے حبیب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے مانگی، اور میں اس شر سے تیری پناہ میں آتا ہوں جس شر سے تیرے بندے اور تیرے نبی نے پناہ مانگی۔ یا اللہ میں تجھ سے جنت کا سوال کرتا ہوں اور ہر اس قول اور عمل کی توفیق کا سوال کرتا ہوں جو اس سے قریب کرے، اور میں جہنم کی آگ سے تیری پناہ میں آتا ہوں اور ہر اس قول اور عمل سے جو جہنم کے قریب کرے، اور میں یہ سوال کرتا ہوں کہ جو فیصلہ بھی تو میرے حق میں کرے اسے میرے لیے بہتر بنا دے، باعث خیر و برکت بنا دے۔ تو اس دعا میں بھی ساری خیر شامل ہو گئی ہے۔
हर तरह की खैर, दुनिया की भी आखिरत की। और फिर जब हम अल्लाह से मांगते हैं ना, तो अल्लाह को ज्यादा पता है क्या खैर और क्या शर है। हम तो बाज़ अवक़ात शर को अपने लिए खैर समझ रहे होते हैं और खैर के काम को अपने लिए शर समझ रहे होते हैं। तो जब अल्लाह से मांगते हैं ना, तो फिर हमें वाकई असल खैर नजर आती है और असल खैर से मोहब्बत भी हो जाती है। और फिर कई खैर की चीजें होती है मगर हम उन्हें हासिल नहीं कर सकते। तो जब अल्लाह से दुआ करते हैं तो अल्लाह ताला हर रास्ते आसान कर देता है। और फिर वअऊज़ु बिका मिनश्शर कुल्लिही, हर तरह के शर से, ज़ाहिरी बातनी ज़मीनी आसमानी। और फिर अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका मिन खैरि मा सअलक अब्दुक व नबीयुक, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो मांगा वो खैर मैं भी मांगती। कितनी जामे दुआ है। और जिन चीजों से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पनाह मांगी उन सब चीजों से मैं पनाह भी मांगती हूँ। और फिर उन असबाब की तौफीक जो कौली हो और फेली हो और जन्नत में पहुंचाने वाले हों। और फिर यह कि तकदीर की खैर भी मांगी गई कि अल्लाह तू जो फैसला भी मेरे हक में करे। छोटी छोटी चीजों में हमें फैसले करने पड़ते हैं, उसका अंजाम बखैर, क्योंकि बाजू का तकदीर में कोई तकलीफ आ जाती है, लेकिन अगर उसका अंजाम अच्छा है तो सब अच्छा है। वो तकलीफ टेस्ट के लिए आती है। फिर एक और दुआ है, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका ईमानन ला यर्तद्दु व नईमन ला यनफदु व मुवाफाकत मुहम्मदिन फी आला जन्नतिल खुल्द। अल्लाह मैं आपसे ऐसे ईमान का सवाल करता हूँ जिसमें कभी इर्तिदाद ना आए, यानी मुर्तद ना हो, दीन से फिरूं नहीं। ऐसी नियमतों का सवाल करता हूँ जो कभी खत्म ना हो और हमेशा की जन्नत के बुलंद हिस्से में, हमेशा की जन्नत, अबदी जन्नत के बुलंद हिस्से में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रफाकत का सवाल करता हूँ। आप देखें कि जो बेहतरीन दुआएं मांगी गई ना वो आखिरत से मुतल्लिक है, क्योंकि दुनिया में जो जो कुछ है पना होने वाला है। मा इंदकुम यनफदु वमा इंदल्लाहि बाक, वहां जो भेज दिया वो बाकी रहने वाला है। अब यहाँ पर आप देखिए कि आप कुछ कहना चाहते हैं, यहाँ पर आप देखिए कि मुराफकत मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी आला जन्नतुल खुल्द, इससे बड़ी क्या बात होगी। और फिर अल्लाह ताला का दीदार, तो इंसान जिससे मोहब्बत करता है उसी को पाएगा। हम अपने दिल टटोले कि हमें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कितनी मोहब्बत। وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك